Hello students, let me start the exercise simple equations. So before starting this chapter, I would like to discuss about what is the meaning of an equation. So if I'm going to take an example like here, 4x plus 20 equals to 5. So this is an example of an equation. What does it mean? In an equation, there is always an equality sign. This is a symbol for the equals to. So किसी भी equation में हमेशा equals to का sign रहेगा. ठीक है? If I'm going to write an expression like 4x plus 20, यहाँ पे सिर्फ I have written an expression 4x plus 20. This is an expression. Okay? इसमें कोई equals to का symbol फिलहाल इसमें हमें नहीं दिख रहा है. So this is a example of a expression. So expression consists of some conditions. ठीक है, कुछ condition है इसमें like 4 times of x plus 20. ये एक statement था और I have written it in the like some notation form 4x plus 20. ये हमारा expression है. But if I put the equals to sign, तो यहाँ पे जो मेरा expression है 4x plus 20, this is the expression on the LHS side. ये LHS साइड हो जाएगी और equals to के इस तरफ की जो साइड कहलाती है ये RHS साइड कहलाती है. और from this it comes to know that जो भी यहाँ की value होगी, this value on the LHS is going to equals to the value of the RHS. means हम यहाँ पे x की वो value assign करेंगे जिसके अगर हम sum करेंगे तो वो 5 का कुछ ना कुछ like equality दिखाएगा. this value becomes to equals to 5. LHS भी 5 होगा और RHS तो 5 हमें दिख ही रहा है. ठीक है, so any expression when put the symbol with equals to, ठीक है, so this becomes the equation. So in an equation there is always an equality sign and so there is some condition on the variable. इस variable पे कुछ ना कुछ condition होगी. ठीक है, now what is the condition? We have to solve this equation. X unknown है, x के लिए हम इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, तब x की जो वैल्यू आएगी, for that value, ये एक्सप्रेशन जो मेरा है, 4x plus 20, इस पूरे का जो वैल्यू होगा LHS का, that must be equals to 5. अब मैं इसको आपको वर्क करके बताती हूँ, how it is. If I'm going to solve this, plus 20 है, equals to के हम उधर ट्रांसपोज करेंगे, plus becomes minus. Okay, so 5 minus 20 will give you negative 15. LHS में हमारा 4x is left here. अब x unknown है, so x को यहीं छोड़ देते हैं और जो ये 4x से multiplied है, जब transpose होके इधर आएगा, so multiplication जब transpose होके आता है, तो बन जाता है division. ठीक है, like plus transpose होता है, तो addition का subtraction होता है, multiplication transpose होगा, so ये multiplied है, 4 times x means 4 into x, तो ये जब transpose होगा, division हो जाएगा, so it is going to give you minus 15 by 4, ये x की value है, so what is the condition for x here, x की condition क्या है, x has to take the value minus 15 by 4, अगर हम इस x की value को यहाँ पे रखेंगे, तो चेक करते हैं इक्वेशन को, सो उसकी वैल्यू अगर हम रखेंगे, व्हेन x equals to minus 15 by 4, अब x की कंडीशन क्या है, x की वैल्यू हमें minus 15 by 4 ही रखनी पड़ेगी for this equation, सो यहाँ पे रखते हैं 4, x की जगह क्या रखना है, minus 15 by 4, अगला स्टेप क्या है, plus 20, और ये जो LHS है हमारा, हम LHS को चेक करेंगे, so that the value of LHS कितना आना चाहिए, जो RHS की value है 5, तभी equation हमारा valid है, this equation is true, क्यों, क्योंकि x की उस value के लिए अगर ये 5 आता है, तो RHS तो 5 already है, so LHS equals to RHS, तो equation हमारा ये करेक्ट इक्वेशन है. ठीक है, सो इस पे हम रखेंगे, 4 से 4 क्रॉस कट हुआ, सो व्हाट इज लेफ्ट हियर, माइनस ऑफ 15, माइनस 15 प्लस 20, तो 15 और 20 अपोजिट साइन है, इंटीजर्स आप कर चुके हैं, अपोजिट साइन में सबट्रैक्शन होता है, सो इट विल गिव यू व्हाट, 5,
तो 5 हमारा आ गया और ये 5 किसकी वैल्यू है, वैल्यू ऑन द RHS. सो फ्रॉम दिस एग्जाम्पल आई हैव चेक कि x की कौन सी वैल्यू के लिए, x की -15/4 वैल्यू के लिए ये इक्वेशन, दिस इक्वेशन इज करेक्ट, दिस इज़ अ इक्वेशन. ओके, सो इक्वेशन क्या हमेशा क्या लाइक नोटिफिकेशन है, एंड इक्वेशन इज ऑलवेज शोन बाई यूजिंग द साइन इक्वालिटी, इक्वल्स टू का साइन रहेगा, एंड देयर इज ऑलवेज सम कंडीशन ऑन द वेरिएबल. यहाँ पे x वेरिएबल की कंडीशन क्या थी कि x मस्ट बी -15/4, उसके लिए ये इक्वेशन हमारा ट्रू है. सो दिस इज हाउ एन इक्वेशन इज एक्सप्लेन्ड. Now let us come to the exercise. So let us come to the exercise 4.1. Complete the column. ठीक है, so यहाँ पे हमको equation क्या दिया, x plus 3 equals to 0. तो check करना है यहाँ पे condition क्या है, x equals to 3. यानी कि x की जगह अब अगर हम 3 रखते हैं तो क्या ये 0 आता है. LHS का क्या वैल्यू है यहाँ पे, एल एच एस का एक्सप्रेशन क्या है, x प्लस 3, आर एच एस का एक्सप्रेशन क्या है, 0. सो यहाँ पे अगर हम x इक्वल्स टू 3 यहाँ वैल्यू दे रखी है, इसको रखेंगे तो क्या 0 आता है. वी कैन सी इट वेरी इजीली कि अगर हम x की जगह 3 रखते हैं तो ये क्या बन जाएगा, 3 प्लस नेक्स्ट क्या है, 3. तो 3 प्लस 3 दिस इज इक्वल्स टू 6. सो ये 0 तो नहीं आ रहा है, 0 आना चाहिए आर एच एस, बट इट्स नॉट कमिंग 0. सो दिस इज, दिस इक्वेशन इज नॉट सेटिस्फाइड फॉर द वैल्यू x इक्वल्स टू 3. इसको क्या बोलते हैं, नॉट सेटिस्फाइड फॉर x इक्वल्स टू 3. ठीक है, आगे नेक्स्ट में आते हैं, x प्लस 3 इक्वल्स टू 0. x की यहाँ वैल्यू क्या दे रखी है, 0 ही रखना है. वी हैव टू असाइन x इक्वल्स टू 0, मतलब x की जगह अब हमें 0 रखना है. सो यू कैन वेरी इजली सी 0 प्लस 3 इज इट इक्वल्स टू 0, क्या 0 प्लस 3 0 ही देता है, नो. सो दिस इज ऑल्सो नो, बिकॉज 0 प्लस 3 इज नॉट इक्वल्स टू 0, दिस इज गोइंग टू गिव यू 3. सो दिस इज नो. सो यहाँ पे x की कंडीशन क्या थी, 0. आई टोल्ड यू एन इक्वेशन इज ऑलवेज डिफाइंड बाय हैविंग सम कंडीशन ऑन x. तो x के कंडीशन क्या है, 0. सो दिस इक्वेशन फॉर x इक्वल्स टू 0 इज नॉट सेटिस्फाइड. कम टू द थर्ड वन, x प्लस 3 इक्वल्स टू 0. यहाँ पे x क्या रखना है, माइनस ऑफ 3. यहाँ पे आप रख के देखो, माइनस 3, माइनस 3 x की जगह रखा, प्लस साइन है, प्लस साइन लगाया, फिर अगला नंबर क्या है, 3 है, माइनस 3 प्लस 3 अपोजिट साइन है, हमें 0 ही देंगे. ठीक है, सब्ट्रैक्शन हुआ, 3 में से 3 गया, 0 ही देगा. सो यस, x इक्वल्स टू -3 इज ट्रू वैल्यू फॉर दिस इक्वेशन. नाउ फोर्थ में आते हैं, x -7 इक्वल्स टू 1. अभी x की वैल्यू क्या रखनी है हमें, 7. अब आप यहाँ पे देखो, 7 रख दोगे, 7 रख दोगे तो 7 माइनस 7 इज इट इक्वल्स टू 1, नो. सो 7 माइनस 7 इज इक्वल्स टू 0. सो दिस इक्वेशन इज नॉट सेटिस्फाइड फॉर द वैल्यू x इक्वल्स टू 7. नाउ कम्स टू द x इक्वल्स टू 8. 8 रखेंगे, 8 माइनस 7, सो इट इज गोइंग टू गिव यू 1. सो यस, दिस इज अ, this equation is satisfied for x equals to 8. Now come to the sixth one, 5x is equals to 25. 5x, इसका माने क्या होता है, 5 times of x. किसी में भी number like times अगर हम होता है, मतलब 5 times x means 5x, 2 times x मतलब 2x, 3 times x means 3x. ठीक है, means वो number उसमें multiplied होता है x में, अगर हम x variable की बात कर रहे हैं तो. 5 times y को हम कैसे लिखेंगे, 5y. 6 times y को कैसे लिखेंगे, 6y. सो यहाँ 5x है, सो 5 into x means 5 में x multiplied है, और यहाँ पे LHS है 5x, RX, RHS क्या है, 25. सो x को क्या रखना है, 0. सो यहाँ पे देखो, 5 into 0 हो जाएगा, 5 into 0 is 0. सो दिस इज नॉट इक्वल्स टू 25. So for x equals to 0, this equation is not satisfied. Again come to the another part, 5x equals to 25. So which value I have to write for the 5? X. We have to take the value x equals to 5, means 5 into 5. 5 5s are 25. 5 5s are 25, LHS may be aayega, RHS bhi aapka 25 hi hai. So yes,
For x equals to 5, this equation is satisfied. Now, when x equals to negative of 5, तो 5 में minus 5 का multiplication, it will give you what? Negative of 25, opposite sign 5 into minus 5, opposite sign का multiplication plus minus, minus में ही देता है. So, minus of 25 LHS है, but RHS क्या है? हमारा RHS है positive 25. So, LHS is not equals to RHS. So, for x equals to negative 5, this equation is not satisfied. Now, m upon 3 means, m upon 3 means, m में divide हो रहा है 3. ठीक है, value क्या देता है ये? 2. So, अभी m की जगह क्या रखना है हमें? Minus of 6. Minus 6 रखा, upon 2 किया. Is it going to, it is upon 3 है. It is going to give you 2. It is not going to give you the positive 2. It will give you the negative 2. So, this is not equal. So, equation is not satisfied for this value also. Now, come to the ninth one. M by 3 equals to 2. M ki chaka kya rakhna? 0. 0 upon 3 to humko 0 hi deta hai. Theek hai? To 0 se aap kisi bhi number ko divide karoge, 0 hi dega. So, this is not equals to 2. Hence, for m equals to 0, this equation is also not satisfied. M upon 3 equals to 2. Abhi m ki jagah kya rakhna hai? 6. 6 upon 3 equals to 2 means 3 2s are 6. 2 equals to 2. Yes, this is satisfied for m equals to 6. Now comes to the question number 2. Question 2 में क्या कह रहा है? Check whether the value given in the bracket is a solution for the given equation or not. N की value यहाँ bracket में क्या दे रखी है? N equals to 1. So, आप यहाँ पे रखो, N की जगह 1 रखोगे, 1 plus 5, आपको क्या देगा? 6. This is not equals to 19. So, this is not satisfied. So, we will write, no, N equals to 1 is not the value for this equation. 7N plus 5 equals to 19. N ki jagah kya rakhna? Minus 2. Minus 2 rakhenge to 7 into minus 2. Kya dega? 7 into minus 2 humko dega minus 14. 7 to the 14. Negative 14 plus 5. Negative 14 plus 5 is not going to give you 19. So, this is also not the value. So, this is also no. ठीक है, now comes to the third one, C part, 7n plus 5 equals to 19, n की value क्या देनी है हमें? 2, तो 7 into 2 हो जाएगा, 7n मतलब 7 में 2 का multiplication, n कितना है? 2 है, ठीक है, 7 to 14, 14 plus 5 gives you 19, so yes, this is satisfied, n equals to 2 is the solution for the equation. Now comes to the D part, 4p minus 3 equals to 13. P की value क्या रखनी है? 1. So, 4 into 1 हो जाएगा. P मतलब 1. So, 4 into 1 क्या देगा? 4. 4 में से 3 has gone. Negative 3. Negative 3 means 4 minus 3. This is not going to give you 13. So, this is also no. Now, E. 4P minus of 3. This is 13. P क्या है? Negative 4. Negative 4 means 4 into minus 4. 4 में minus 4 का multiplication क्या देगा? 4 4 is 16. But कैसा 16? Minus of 16. Minus 16, minus 3. 13 तो बिल्कुल भी नहीं होने वाला. So, this is also no. Minus 16, minus 3, minus 19 होगा. This is not going to give you 13. Now, comes to the F part. 4P minus 3 equals to 13. P क्या लेना है हमें? 0. So, 4 into 0 क्या देगा? 0. So, 0 minus 3, this is not equals to 13. ठीक है? So, this is also no. So, we have checked the value in the bracket and checked whether the solution given, whether the given values of the solution of the equation or not. So, we found it is no. Come to the question number 3. Solve the following equation by trial and error method. Trial and error method kya hota hai? Ki p ki value ko hum apne man se kuch values dete jayenge. P equals to 0, p equals to 1. Negative bhi de sakte hain, positive bhi de sakte hain. Us value ko dhoondenge jiske liye hamara value on the LHS kitna aa jaye 17. Taki RHS kya hai? 17 hai. To yahan bhi humko 17 mil jayega p ki us value ke liye. To p की वो वैल्यू हम बता देंगे
फॉर विच वैल्यू ऑफ पी दिस एल एच एस बिकम्स 17. अभी आप देखो पी इक्वस टू जीरो रखते हो, वेन पी इक्वस टू जीरो 5 इंटू जीरो गिव्स यू जीरो, जीरो प्लस टू 17 नहीं होगा. सो पी इक्वस टू जीरो इज नॉट द सोल्यूशन. पी इक्वस टू वन रखोगे 5 प्लस टू हो जाएगा. पी वन रखोगे 5 वन ज़ा 5, 5 प्लस टू 7, दिस इज नॉट 17. जब आप पी इक्वस टू रखते हो 2, तो देखो पी टू रखोगे 5 टू ज़ा 10, 10 प्लस टू क्या होगा 12, तो अभी भी ये आपका नहीं आ रहा है. जब आप पी इक्वस टू 3 रखोगे 5 थ्री ज़ा 15, 3 रखेंगे सो 5 थ्री ज़ा 15, 16 17. सो पी इक्वस टू 3 इसका एक सोल्यूशन है. ठीक है, सो फॉर विच वैल्यू ऑफ पी दिस हैज़ अ इक्वेशन हैज़ अ सोल्यूशन. फॉर पी इक्वस टू 3 दिस इक्वेशन इज सेटिस्फाइड. कम हियर द सेकेंड पार्ट, 3m माइनस 14 इज 4. सो m 0 रखोगे 3 0 ज़ा 0 माइनस 14, दिस इज नॉट इक्वस टू 4. 3 3 ज़ा 9, 9 माइनस 14, दिस इज ऑल्सो नॉट इक्वस टू 4. सो ऐसे ही करके हम पी की वैल्यू को चेक करेंगे. जब 3m इक्वस टू 2 रखेंगे तो 3 2 ज़ा 6, 6 में से अगर आप 14 माइनस करोगे दिस इज नॉट गोइंग्स टू गिव यू 4. सो फॉर विच वैल्यू ऑफ m, ये आपका आ जाएगा 4. m इक्वस टू 6 अगर रखा, 6 आप यहाँ पे लिख दो, m इक्वस टू 6 अगर रखोगे सो 6 3 ज़ा 18, 18 माइनस 14 गिव्स यू 4. सो m इक्वस टू 6 इज द वैल्यू फॉर द इक्वेशन. ओके, m इक्वस टू 6 सेटिस्फाइज द इक्वेशन. नाउ लेट अस कम टू द क्वेश्चन नंबर 4. राइट द इक्वेशन ऑफ द फॉलोइंग इन द स्टेटमेंट फॉर्म. द सम ऑफ नंबर, द सम ऑफ नंबर्स x एंड 4 इज 9. सो इसको हम कैसे लिखेंगे, नाउ आई एम गोइंग टू राइट इट स्टेप वाइज. द सम ऑफ नंबर x एंड 4 इज 9. सो सम मतलब क्या होता है, एडिशन. फर्स्ट नंबर क्या है, x. सम ऑफ नंबर x मीन्स x हमारा फर्स्ट नंबर है. सेकेंड नंबर क्या है, 4. x प्लस 4 इज इक्वल्स टू 9. इज मीन्स इज इक्वल्स टू. सेकेंड पे आते हैं, 2 सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम y. 2 सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम y. फ्रॉम मतलब y को हम पहले रखेंगे, इसमें से 2 को सब्ट्रैक्ट किया, इट इज़ गोइंग टू गिव्स यू 8. नाउ कम्स टू द थर्ड वन, 10 टाइम्स a इज 70. आई टोल्ड यू 10 टाइम्स, किसी में टाइम्स होता है दैट मीन्स वो होता है मल्टीप्लाई. 10 टाइम्स मीन्स 10x. 10x is means is equals to 70. Now the fourth one, the number b divided by 5 gives 6. Means b ko hum 5 se divide karte hain. The number b divided by 5 gives you 6. Ya b upon 5 equals to 6. Isko aur aise likh sakte hain, b by 5 is equals to 6. Okay. B by 5. So this is the fourth one. Now comes to the after fourth, we have to do the fifth one. 3/4 of t. 3/4, fifth. 3/4 means 3/4. Okay, 3/4 of t. Of means multiplication. T is a variable. This is 15. Okay. Now what is the sixth part? 7 times m. 7 times m plus 7. Okay. 7 times m means 7m plus 7 means add 7 gives you what? 7 times m plus 7 gives you 77. This is equals to 77. Now come to the sixth ke baad seventh part mein, 1/4 of a number x. 1/4 of a number means we have to write sixth ke baad seventh. 1/4 means 1/4. ठीक है, ऑफ अ नंबर, 1/4 ऑफ अ नंबर x. x वेरिएबल अगर दिया है तो x ही लेना पड़ेगा. y दिया होता तो y लेना होता. जो वेरिएबल की यहाँ पे एक्सप्रेशन है, स्टेटमेंट है, वही स्टेटमेंट हमको फॉलो करना है. 1/4 ऑफ अ x, 1/4 x. दिस इज इक्वल्स टू व्हाट, 1/4 ऑफ अ x माइनस 4. माइनस 4 मीन्स वी हैव टू सब्ट्रैक्ट 4 एंड दिस इज गिविंग यू व्हाट, गिव्स यू 4. Okay, this is the seventh part. Now let us come to the eighth part.
एट्थ पार्ट में क्या कह रहा है, इफ़ यू टेक अवे सिक्स फ्रॉम सिक्स टाइम्स वाई। पहली बात तो सिक्स टाइम्स वाई क्या, और फ्रॉम कह रहा है तो फ्रॉम है सिक्स टाइम्स वाई मीन्स सिक्स वाई, ठीक है। सिक्स टाइम्स वाई मीन्स सिक्स वाई। वी हैव टू टेक अवे मीन्स सब्ट्रैक्शन ऑफ सिक्स, ठीक है। दिस गिव्स यू व्हाट, 60। सो दिस वॉज द इक्वेशन फॉर द एट्थ वन। नाइन्थ, ओके, इफ़ यू ऐड थ्री, ऐड थ्री प्लस करना है, किस पे करना है, वन थर्ड ऑफ जेड मीन्स, वन थर्ड ऑफ जेड मीन्स वन अपॉन थ्री ऑफ जेड, इसमें ऐड करना है हमें थ्री एंड इट इज़ गिविंग यू व्हाट, 30। दिस इज ऑल द क्वेश्चन नंबर फोर्थ। नाउ लेट अस डिस्कस द क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन फाइव क्या कह रहा है, राइट द फॉलोइंग इक्वेशन इन स्टेटमेंट फॉर्म, मीन्स ये हमको इक्वेशन लिखा हुआ है, इसको हमें स्टेटमेंट में लिखना है। फाइव का फर्स्ट क्या है हमारा, पी प्लस फोर इक्वल्स टू 15। मैं जैसा बोल रही हूँ वैसे ही आप लिख सकते हो। सो आप इसको लिखना क्या है, पी एडेड टू, पी एडेड टू फोर गिव्स यू फाइव, या p added to 4 is 5, आप कुछ भी कह सकते हो, is 15, not 5, it's is 15। या तो आप ये लिख लो या आप सिंपल लिख सकते हो p is added to 4 gives 15, या आप ये लिख सकते हो p added to 4 gives 15, ठीक है। दिस वॉज द फिफ्थ फर्स्ट। नाउ फिफ्थ का सेकेंड क्या है, m माइनस फाइव इज 3। वी कैन राइट इट एज m माइनस सेवन इक्वल्स टू 3 है, इसको आप क्या लिख सकते हो, m सब्ट्रैक्टेड टू 7 गिव्स यू 3, या आप ये लिख सकते हो 7 सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम m गिव्स यू 3। तो आप कुछ भी लिख लो, आप यही लिख लो, 7 सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम m गिव्स 3। 3 को भी आप स्टेट उस पर लिखना, इट्स नॉट इन द, आप ऐसे भी लिख सकते हो बट आप इट्स मोर नाइस टू राइट इन द वर्ड फॉर्म, ओके। सो 7 सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम m गिव्स 3, या m सब्ट्रैक्टेड टू 7 गिव्स 3, कुछ भी लिख लो। लेट मी राइट दिस ऑल्सो, m सब्ट्रैक्टेड टू 7 गिव्स 3, ठीक है। दिस इज द सेकेंड वन। नॉट थर्ड में आओ, 2m इक्वल्स टू 7, इसको क्या ले सकते हो, 2 टाइम्स m गिव्स 7, ये इक्वेशन हमारा दे रखा है, इसको क्या ले सकते हो, 2 टाइम्स m गिव्स 7, या क्या लिख सकते हो, ट्वाइस m इज 7, ये भी लिख सकते हैं, ट्वाइस m इज 7, ओके। नाउ कम्स टू द फोर्थ वन, m अपॉन 5 इज 3, इसको भी हम यहीं पे लिख लेते हैं, m अपॉन 5 इक्वल्स टू 3। सो वी कैन राइट इट एज m डिवाइडेड बाय 5, m डिवाइडेड बाय 5, 5 गिव्स 3। यहाँ 5 है तो यहाँ 3 ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। वर्ड्स में लिखेंगे तो दोनों को वर्ड्स में लिख देंगे, ठीक है। m डिवाइडेड बाय 5 गिव्स 3, या द नंबर m डिवाइडेड बाय 5 गिव्स 3, ठीक है। या 1/5 ऑफ m, इसको भी लिख सकते हैं, लेट मी राइट 1/5 ऑफ m,
1/5 of m is 3 या gives 3, कुछ भी, ठीक है। तो थ्री वेज मैंने आपको बताया है, m डिवाइडेड बाय 5 कह लो, या द नंबर m डिवाइडेड बाय 5 gives 3, या 1/5 ऑफ m gives 3। अब फिफ्थ वाले में आते हैं, व्हाट इज़ द फिफ्थ वन, 3m अपॉन 5, दिस वन 3m अपॉन 5 इक्वल्स टू 6। इसको कैसे लिख सकते हैं, 3 टाइम्स m डिवाइडेड बाय 5 gives 6, 3 टाइम्स m डिवाइडेड बाय 5 gives 6। ओके, अभी आते हैं सिक्स पार्ट में। सिक्स पार्ट क्या है, 3p प्लस 4 इक्वल्स टू 25, दिस इज ऑल्सो वी कैन राइट इट एज 3 टाइम्स p, 3 टाइम्स p एडेड टू 4, प्लस 4 है तो क्या लिख देंगे, एडेड टू 4 इज 25, इज 25। फिफ्थ के बाद सिक्स के बाद आते हैं सेवन पार्ट में, 4p माइनस 2 इक्वल्स टू 18, सो इसको भी हम लिख ही देते हैं यहीं पे। सेवन्थ क्या है हमारा, 4p माइनस 2 इक्वल्स टू 18, सो क्या इसको हम क्या कह सकते हैं, 4 टाइम्स p सब्ट्रैक्टेड टू 2 गिव्स 18, ठीक है। 4 टाइम्स p सब्ट्रैक्टेड 2 गिव्स 18, ओके। ये हो गया हमारा सेवेंथ वन। अब लास्ट पार्ट इसका है एट, p अपॉन 2 प्लस 2 इक्वल्स टू 8, p अपॉन 2 प्लस 2 इक्वल्स टू 8 मीन्स हाफ ऑफ p एडेड टू 2 गिव्स 8, ठीक है, या p डिवाइडेड बाय 2 when added to 2 gives 8, so what I am going to write, half of p added to 2 gives 8, so this is all part of question number 5th has done.